नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। आज आप लोग दोस्तों अस्ट्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स लिमिटेड शेयर के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। ये शेयर अभी फिलहाल 807 रुपीज़ में कंपनी ट्रेड कर, इसके मैंने लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर 2.82% की गिरावट कंपनी पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर देखने मिला। पिछले 5 दिन में 6% का तेजी था, लास्ट 1 मंथ में 12% का रिटर्न, लास्ट 6 मंथ में 9% का रिटर्न, लास्ट 1 ईयर में 13% का रिटर्न, लास्ट 5 ईयर्स में 1125% का प्रॉफिट कंपनी जनरेट करके दी। इस कंपनी भी 2004 में कंपनी मार्केट में लिस्टेड हुआ था दोस्तों 27 रुपीज़ में। वहाँ से लेकर अब तक 2788% का प्रॉफिट कंपनी जनरेट करके दिया है। इस कंपनी की मार्केट कैप 7664 करोड़ की मार्केट कैप है। मिड कैप कंपनी दोस्तों। इस कंपनी के सेक्टर एरोस्पेस एंड डिफेंस सेक्टर में इस कंपनी काम करता है। इन्वेस्टर भी इस कंपनी पर सबसे ज़्यादा निवेश के पब्लिक लोग हैं, 72%। DAS 15% है, FIS 5%, प्रोमोटर्स 6%। टोटल नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग 94,367 नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग इस कंपनी पर निवेश किया। इस कंपनी तो मिड कैप पे कंपनी है। इस कंपनी के फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट दिखाई दे रही है लॉन्ग टर्म का नज़र से दोस्तों। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश कीजिए दोस्तों। वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए। थैंक यू, धन्यवाद।